बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, जब तुम कोई चीज़ भूल जाओ मुझ पर दुरूद पढ़ो, याद आ जाएगी। सल्लु अल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। खाना 3 उंगलियों से खाना सुन्नत मुबारक राशिद अतारी नूरी दवा खाने की तरफ से। और आप देख रहे हैं मुजर्रब नुस्खे। एक नुस्खा लेकर आया हूँ खांसी के हवाले से। आपको पता है मौसम चेंज हुआ हुआ ना, तो बेचारा हर बंदा, मर्द औरत छोटा बच्चा भी बूढ़ा भी खांसता है। रात को भी बेचारा बेचैन रहता है। खुश खांसी हो या बलगमी खांसी हो ना, तो बड़ी बेचैनी होती है। नमाज में, घर में अक्सर देखा होगा, अब सर्दियों में ऐसे होता है। तो हर घर की कहानी है ये। तो ये जो मैं नुस्खा आपको बताने लगा, बहुत ही आसान शरबत बनाएं आप खांसी का, और इसको इस्तेमाल करें इंशाल्लाह। बहुत ही आसान है बनाना और इस्तेमाल करना बड़ा आसान है, क्योंकि ये खांसी की शरबत बड़े महंगे महंगे मिलते हैं और नुकसानदेह भी होते हैं। करना कि आपने बरगे बांसा लेके ना, बरगे बांसा पत्ती होती है, मिल जाएगी आप पंसार स्टोर से। आपको बरगे बांसा ले लें 1 किलो। इसको लेकर 1 किलो आपने ना पानी देना है 6 किलो। 6 किलो पानी दे रहे हैं और उसमें इसको डालकर हल्की आंच पर रख दें, पका दें। जब देखें ना कि 2 किलो पानी रह गया है, तो 2 किलो पानी जब रह जाए ना, उसमें 1 किलो चीनी डाल दें। चीनी डाल कर 1 किलो इसको फिर भी हल्की आंच पे पकाएं। जब देखें ना गाढ़ा हो गया ना, तो इसको उतार दें। इसमें एक चीज़ ऐड करें आप, फिलफिल दराज। ये ना मिर्ची होती है लंबी, एक होती है फिलफिल स्याब, जो पता है काली मिर्च होती है, गोल होती है, लंबी मिर्च होती है। तो इसको आपने बारीक पीस के ना उसके ऊपर डाल के ना रख दें और बोतल में महफूज कर लें। सुबह और शाम 1-1 चम्मच खाएं आप। अगर छोटा बच्चा है तो 1 चम्मच या आधा चम्मच, जब बड़ा है 2 चम्मच, 2 चम्मच सुबह, 2 चम्मच शाम को इस्तेमाल करें। शरबत बेहतरीन शरबत है बलगमी खांसी के लिए, काली खांसी के लिए, खुश्क खांसी के लिए। इंशाल्लाह जितनी भी बलगम है दूर हो जाएगी। ठीक है, उम्मीद है कि नुस्खा आपको अच्छा लगा। वो दोबारा नुस्खा खोल लें, शायद ना समय लगा हो आपको। बरगे बांसा लेकर ना 1 किलो, बरगे बांसा लेकर पंसार स्टोर से 1 किलो, 6 किलो पानी में उसको हल्की आंच पे पका ले। जब देखें ना कि 2 किलो पानी रह गया है, तो 2 किलो पानी में 1 किलो चीनी डाल के ना उसको फिर हल्की आंच में पकाएं। जब देखें कि गाढ़ा हो गया ना, शरबत बन गया है, तो इसमें फिलफिल दराज यानी बड़ी काली मिर्च होती है ना, उसको बारीक पीस के ना उसके ऊपर डाल दें। मिक्स करके इसको बोतल में महफूज कर लें। ये आप सुबह शाम आधी आधी चमची, 1 1 चमची या 2 2 चमची, जितनी आपकी उम्र है उसके मुताबिक आप इस्तेमाल करें। कोशिश करें ना ठंडे पानी से परहेज करें। ठीक है, ये आगे मौसम है ना, केले से किन्नू जो भी है ना कम इस्तेमाल करें, बोतल ना पिए। ठीक है, चावल कम इस्तेमाल करें अगर जुकाम लगा हुआ तो इन चीज़ों से जब बचेंगे ना। पराठा पराठा ना खाएं आप, पराठा खाने से भी खांसी आ जाती है। पकौड़े समोसे खाने से भी खांसी आ जाती है। तो इन चीज़ों से बचेंगे जब इंशाल्लाह परहेज करेंगे ना। कोशिश करें नीम गर्म पानी ही इस्तेमाल किया करें, ठंडा पानी इस्तेमाल ना किया करें। पानी को हल्का गर्म कर लें, वो इस्तेमाल करें। उससे भी इंशाल्लाह आपकी ना ये बलगम नहीं बनेगी, खांसी नहीं आएगी आपको। अल्लाह पाक हम सबको खांसी और तमाम जिस्मानी रूहानी बीमारी से महफूज रखे, दोनों जहानों की बुराइयां अता करे। सल्लु अल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद वसल्लम।